हेलो दोस्तों, पहाड़ी छू चैनल में आपका स्वागत है। आज दिखाते हैं हम आपको बेड़ू, किलमौड़ा और हिसालू, जो उत्तराखंड में मई और जून की सीजन में ये फल होते हैं। खाने में बहुत स्वादिष्ट, चलते फिरते कहीं भी आपको ये मिलेंगे। आप इनका स्वाद ले सकते हैं, बहुत अच्छा। देखते रहिए। अगली वीडियो के लिए पहाड़ी छू चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।